एक बहुत दूर जगह पर एक बड़ा सा ग्रीन जंगल था। उसका नाम था विस्परिंग वुड्स। वहां बहुत सारे ऊंचे ऊंचे पेड़ उगते थे। उनकी पत्तियां हल्की हल्की हवा में नाचती थीं। सूरज की रोशनी डालियों के बीच से झांकती थी और जमीन पर सुनहरे पैटर्न्स बनाती थी। छोटी छोटी नदियां खुशी से कलकल बहती थीं। हवा एकदम फ्रेश और स्वीट थी। ये जंगल जिंदगी से भरा हुआ था। सच में रहने के लिए एक मैजिकल जगह थी। इस जंगल में बहुत सारे बर्ड्स रहते थे। उनके पंख हर रंग के थे, रेड, ब्लू, येलो और ग्रीन। वे दिन भर मीठे मीठे गाने गाते थे। कुछ बर्ड्स ऊंचे ऊंचे कोजी नेस्ट्स बनाते थे। दूसरे पत्तों के बीच हाइड एंड सीक खेलते थे। वे बड़े से नीले आसमान में आजादी से उड़ते थे। जंगल उनका प्यारा सा घर था। हर मौसम नई नई कमाल की चीजें लाता था। सर्दियों में पत्ते झड़ते थे और स्प्रिंग में नए फूल खिलते थे। जंगल रंगों का रेनबो था। चमकीले हरे पत्ते हर पेड़ को ढके रहते थे। पिंक और पर्पल शेड्स के फूल खिलते थे। टाइनी स्पॉट्स वाली येलो तितलियां उड़ती फिरती थीं। वे एक फूल से दूसरे फूल पर नाचती थीं। जंगल के बीच से एक साफ नदी बहती थी। उसका पानी डायमंड्स की तरह चमकता था। शाइनी स्केल्स वाली मछलियां उसमें तैरती थीं। वो सभी जानवरों के लिए एक पैराडाइज था। यहाँ सब मिलकर शांति से रहते थे। हर सुबह सूरज उगता था। वो आसमान को सॉफ्ट रंगों से पेंट कर देता था, ऑरेंज, पिंक और हल्का सुनहरा। बर्ड्स खुशी भरी चहचहाहट के साथ उठते थे। उनके गाने सुबह की हवा में भर जाते थे। पत्तों पर ओस की बूंदें चमकती थीं। विस्परिंग वुड्स में लाइफ बहुत सिंपल थी, लेकिन वो मैजिक से भी भरी हुई थी। हर दिन एक नया एडवेंचर होता था, एक नया गाना गाने के लिए। बहुत सारे बर्ड्स के बीच कोयल रहती थी। वो एक छोटी सी सिंपल सी चिड़िया थी। उसके पंख प्लेन डार्क ब्लैक रंग के थे। पैरट्स या किंगफिशर्स की तरह ब्राइट नहीं। उसकी आवाज बहुत मीठी थी, ऐसी आवाज जो किसी का भी दिल पिघला दे। लेकिन कोयल ज्यादातर चुप रहती थी। वो एक डाली पर बैठकर दूसरों को देखती रहती थी। उसे खुद को उनसे थोड़ा अलग महसूस होता था, थोड़ा सा परछाई में छिपा हुआ सा। फिर था मोर द पीकॉक। ओह, मोर कितना शानदार और ब्यूटीफुल था। उसके पंख राजा के कपड़ों जैसे थे, ब्लूज, ग्रीन्स और गोल्ड से भरे हुए। जब वो अपनी पूंछ फैलाता था तो वो जवाहरात का पंखा लगता था। वो इतने ग्रेस और प्राइड से नाचता था। जंगल के सारे जानवर मोर को एडमायर करते थे। वे उसका नाच देखने के लिए इकट्ठा हो जाते थे। वो विस्परिंग वुड्स का स्टार था। सबको उसकी स्टनिंग ब्यूटी बहुत पसंद थी। कोयल अक्सर दूर से मोर को देखती थी। वो उसके चमकते रंगीन पंख देखती थी। वो दूसरों की हैरानी भरी आहें सुनती थी। उसके दिल में उदासी का एक छोटा सा बीज उगने लगा। वो सोचती, काश वो भी उसकी तरह ब्यूटीफुल होती। उसे खुद को प्लेन और अनइम्पोर्टेंट महसूस होता था। इससे उसकी आवाज और धीमी हो गई। उसने अपने असली रूप को छिपाना शुरू कर दिया। उसे लगता था कि कोई उसे नोटिस नहीं करता। उसका छोटा सा दिल भारी हो गया था। मोर सिर्फ ब्यूटीफुल ही नहीं था, वो काइंड भी था। उसका दिल बहुत अच्छा था, प्यार से भरा हुआ। उसने कई बार कोयल को अकेले बैठे देखा था। उसने उसकी आंखों में छुपी उदासी देखी थी। वो सोचता था कि वो इतनी उदास क्यों दिखती है। वो उसका दोस्त बनना चाहता था। मोर मानता था कि हर जीव स्पेशल होता है, हर किसी के पास अपना यूनिक गिफ्ट होता है। उसने कोयल से बात करने का फैसला किया। उसे उम्मीद थी कि वो उसे हंसा पाएगा। कोयल का दिल अनकही इच्छाओं से भरा था। मैं मोर जैसी क्यों नहीं हूं, वो सोचती। उसके पंख कीमती रत्नों की तरह चमकते हैं। मेरे काले पंख कितने डल हैं, कितने ऑर्डिनरी। ये सोच उसके ऊपर एक काले बादल की तरह छा गई। वो जहां भी जाती, ये सोच उसके पीछे पीछे जाती। उसे रंगों की दुनिया में खोया हुआ सा महसूस होता था। उसे खुद को बहुत छोटा और इनसिग्निफिकेंट महसूस होता था। उसे लगता था जैसे उसकी अपनी कीमत गायब हो गई हो। जिंदगी की खुशी थोड़ी कम हो गई थी। उसने दूसरे बर्ड्स को भी देखना शुरू कर दिया। ब्राइट ग्रीन कोट वाला तोता, ब्लू रंग की चमक वाला किंगफिशर। उसने अपने पंख फुलाने की कोशिश की। उसने प्राउड कदम से चलने की कोशिश की, लेकिन वो अब भी प्लेन ब्लैक कोयल ही थी। किसी और की तरह बनने की कोशिश उसे और उदास कर देती थी। वो धीरे धीरे अपना मीठा गाना भूलने लगी। उसकी आवाज जो पहले क्लियर थी, अब कांपने लगी थी। दुख ने उसकी खूबसूरत मेलोडी चुरा ली थी। एक सनी आफ्टरनून मोर को कोयल मिली। वो एक बड़े से आम के पेड़ के नीचे बैठी थी। छोटे छोटे आंसू उसके चेहरे से लुढ़क रहे थे।
वो उसके काले पंखों पर ओस की छोटी बूंदों जैसे लग रहे थे। क्या हुआ प्यारी कोयल? मोर ने प्यार से पूछा। उसकी आवाज सॉफ्ट और केयर से भरी थी। वो पास आया और उसके बगल में बैठ गया। वो उसे कुछ दिलासा देना चाहता था। वो उसे इतना दुखी नहीं देख सकता था। उसकी उदासी ने उसके काइंड दिल को छू लिया। कोयल ने ऊपर देखा, उसकी आंखें दर्द से भरी थीं। उसने धीरे धीरे अपनी सारी फीलिंग्स बता दी। ओ मोर, काश मैं तुम्हारी तरह ब्यूटीफुल होती। तुम्हारे रंग सबको खुशी देते हैं। मेरे पास कुछ भी स्पेशल नहीं है, कुछ भी नहीं। मोर चुपचाप सुनता रहा, बिना एक शब्द कहे। वो उसका गहरा दुख समझ गया। वो खुद की तुलना करने का दर्द जानता था। उसने एक पल के लिए सोचा। उसके शब्द सिंपल लेकिन सच्चे होने चाहिए थे। फिर मोर बोला। उसकी आवाज शांत और काइंड थी। प्यारी कोयल, उसने धीरे से कहा, यह सच है, तुम्हारे पंख मेरे जैसे नहीं हैं। उनमें ये सारे रंग नहीं हैं, लेकिन तुम्हारी आवाज कोयल, तुम्हारा गाना तो प्योर मैजिक है। जब तुम गाती हो तो पूरा जंगल रुक कर सुनता है। तुम्हारी मेलोडी इतनी शांति और खुशी लाती है। ये एक ऐसा गिफ्ट है जो सिर्फ तुम्हारा है, यूनिकली तुम्हारा। उसने प्यार भरी आंखों से उसे देखा। वो चाहता था कि वो अपनी खुद की रोशनी देखे। मेरे रंग तो सबको दिखाई देते हैं, मोर ने कहना जारी रखा। हाँ, वो ब्राइट हैं और आंखों को अच्छे लगते हैं, लेकिन तुम्हारा गाना कोयल, वो तो रूह को छू जाता है। ये प्यारे स्प्रिंग के आने की खबर देता है। ये हवा में उम्मीद और नई शुरुआत भर देता है। वही तो तुम्हारा स्पेशल मैजिक है प्यारी दोस्त। एक ऐसा मैजिक जो किसी और के पास नहीं है। वो रुका ताकि उसकी बातें कोयल के मन में बैठ जाएं। उसे उम्मीद थी कि वो अपनी असली कीमत समझ जाएगी। ब्यूटी सिर्फ उसमें नहीं होती है जो हम देखते हैं। कोयल ने मोर की प्यार भरी बातें सुनी। वे उसके दिल पर ठंडे, आराम देने वाले मरहम की तरह लगीं। उसने अपने गाने के बारे में सोचा। उसे याद आया कि उससे दूसरे कितने खुश होते थे। उसे वो शांति याद आई जब वो गाती थी। एक छोटी सी मुस्कान उसकी चोंच पर आई। उसके अंदर उम्मीद की एक छोटी सी चिंगारी जल उठी। उसे थोड़ा हल्का महसूस होने लगा। शायद, हाँ शायद, मोर सही कह रहा था। उसका गाना सच में स्पेशल था। कोयल ने एक गहरी, उम्मीद भरी सांस ली। उसने अपनी चोंच खोली और अपने गाने को बहने दिया। वो पहले से कहीं ज्यादा क्लियर और मीठा था। एक नई एनर्जी, एक नया कॉन्फिडेंस उसकी आवाज में भर गया। वो विस्परिंग वुड्स में गूंज उठा। आखिरकार वो समझ गई, हर कोई अपने यूनिक तरीके से स्पेशल होता है। दूसरों से अपनी तुलना करने से सिर्फ दुख मिलता है। वो कोयल थी और उसका गाना ही उसका सुपर पावर था, और वो सबके सुनने के लिए उसे गाएगी।